Welcome all to this live show. Today is a very important day. Today is World Diabetes Day. So welcome all of you to this show. We have with us Dr. Pooja Pandey, a very familiar face on her Health for All video shows. Today we will be talking about diabetes, knowing in India we have a lot of diabetic patients. How much yoga helps in diabetes? It really helps especially in diabetes mellitus too. So there are type 1 and type 2. So type 2 mellitus, diabetes mellitus, you actually benefit through yoga. तो कोई भी ऐसी आसना जिसमें हमारा abdominal cavity दब रहा है, वो सारी आसनास आपके डायबिटीज में बहुत हेल्प करती हैं, ओके? तो जो भी आसना जिसमें आपका एब्डोमिनल कैविटी दब रहा है, वो आसना बहुत हेल्पफुल है फॉर योगा, ओके? नाउ आई विल टेल यू व्हाट वी शुड डू बिफोर एंड आफ्टर ईटिंग फूड. आफ्टर ईटिंग फूड मेक श्योर यू सिट इन वज्रासना. वज्रासना में आप कैसे बैठते हैं? आपका एंकल स्ट्रेट है और आप इसके ऊपर बैठते हैं और ऐसी पोजीशन में आप 15 से 20 मिनट तक बैठे रहिए. खाना खाने के बाद ये आपका डाइजेशन बेटर करता है एंड इट इज वेरी वेरी गुड फॉर डायबिटीज. दैट इज आफ्टर यू ईट योर फूड. बिफोर यू ईट योर फूड स्टे इन पवन मुक्तासना फॉर एटलीस्ट 2 to 3 minutes. So just be in this pose, just hold it and be in this pose for 2 to 3 minutes, okay? You can even come forward if you don't have any cervical issue. अगर आपको cervical issue है, तो आप सर नीचे रखिए और इसको hold करके रखिए for 1 to 3 minutes. We now enter the second session and the second session is very important. We are on World Diabetes Day. And the second session is on co-diabetes, series on current trends, new approaches to the management of diabetes mellitus. So what is co-diabetes and what's your experience with patients with COVID-induced diabetes and its implications? So, Shankarji, this is something which we have researched a lot over last 1.5 years or so. And in fact, ours are the highest number of publication from this part of the world on COVID and diabetes. What we have shown is that the new onset diabetes, what is called as not COVID, new onset diabetes COVID. This is the term which we have find for new onset diabetes is occurring more often during the COVID times. And these patients are young patients and more severe. They show signs of diabetes which are more severe, and the blood sugar is also very high, higher than when we compared with new onset diabetes before COVID. Then the blood sugar levels etc. were much higher in these people. Chin ke niche jo fat hota hai, double chin, wo metabolic syndrome se linked hai. जो डायबिटीज का कारण बनता है, इसको जरा विस्तार से बता सकते हैं? मैं 2002 में यूनाइटेड स्टेट्स में था, तो वहाँ एक जेनेटिक सिंड्रोम होता है, उसको कहते हैं पार्शियल लाइपोडिस्ट्रोफी. बड़ा इंटरेस्टिंग सिंड्रोम होता है कि उसमें कई जगह तो फैट बिल्कुल जीरो हो जाता है, हाथ वगैरह में केवल स्किन बची रहती है, फैट होता ही नहीं है, और यहाँ पर फैट ज्यादा हो जाता है. यहाँ पर नीचे जिसको डबल चिन कहते हैं, और पीछे जिसको कि हम एक और संदर्भ में बफलो हम्प कहते हैं, जैसे बफलो का, जैसे कि वो भैंस का पूछा पीछे ऐसे हम्प होता है, वो वाला हम्प करते हैं. तो ये इस जेनेटिक सिंड्रोम पार्शियल लाइपोडिस्ट्रोफी जो जेनेटिक है, जेनेटिक बेस्ड है, उसमें हमने पाया कि डायबिटीज बहुत ज्यादा होती है, और कहीं फैट है नहीं और यहाँ पर फैट है, इसके कारण डायबिटीज हो गई. तो वो तो जेनेटिक है, लेकिन हमने सोचा क्या ये चीज नॉन जेनेटिक में जनरल लोगों में हो सकती है. तो मैं जब वापस आया तो हमने इस पर रिसर्च करना शुरू किया, और 2008-09 में हमने पब्लिश किया था डायबिटीज रिसर्च एंड क्लिनिकल प्रैक्टिस में. उसमें हमने ये कहा था कि जिन लोगों को डबल चिन है, और ये कोई भी देख सकता है, इसमें कोई डॉक्टर होने की बात नहीं है, और पीछे पीछे ऐसे ऐसे
एक्स्ट्रा फ्लैश है पीछे पीछे की तरफ, और वो इनफैक्ट इतना ज्यादा है कि गर्दन में एक थोड़ा धारी डाल रहा है। तो इस तरह से अगर हमने पाया या किसी ने भी पाया तो उसको तुरंत शुगर की जांच करानी चाहिए। We now enter into the second session of the talk on diabetes and COVID and other diseases. Dr. Rajesh, you are a physician practicing in both diabetes and cardiology for over 10 years at Kanpur. So what is the relationship between diabetes and cardiology, especially in the light of COVID-19? And also you must be seeing a lot of rural patients from your area. So what's this relationship and how would you divide the population across? Actually, we already know that diabetes, even if we see without COVID, the diabetes patient has one of the most important complication is basically the cardiac complication. So, jitna bhi diabetes patient hai, wo diabetes se usko itna harm nahi hota, jitna ki usko heart disease se hota. Aur wo main complication uska cardiac complication hai. To hum maan ke chalte hain ki ek diabetic patient ko MI या स्ट्रोक होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं इसके ऊपर हम कोविड ले आते हैं तो कोविड में भी हमने ये देखा कि ये रिस्क और ज़्यादा बढ़ जाता है तो इसीलिए हमने देखा कि जो फर्स्ट वेव आई थी हमारी 2020 में तो उसमें जो मोर्टैलिटी का मेन कारण था वो बेसिकली हमारा कार्डियक था और हार्ट अटैक लोगों को बहुत ज़्यादा हुए हैं डायबिटिक पेशेंट्स में और जितना भी एल्डरली पेशेंट होता है जैसे जैसे पॉपुलेशन में एज बढ़ती है वैसे वैसे डायबिटीज का प्रिवेलेंस भी बढ़ता रहता है और उन केसेस में कोविड के कॉम्प्लिकेशन जो है वो बहुत ज्यादा है। मेरा पहला सवाल आपसे ये है, बल्कि इसमें दो सवाल है, दो पार्ट है। एक तो ये कि डायबिटिक पर्सन को अगर कोविड इन्फेक्शन होता है तो वो फेटल क्यों हो जाता, और इसी का दूसरा पार्ट है कि अगर डायबिटिक व्यक्ति कोविड के लिए, हमारे यहाँ डायबिटिक व्यक्ति कोविड के लिए ज्यादा वल्नरेबल क्यों होता है? इसमें बहुत सारे चीजें एस्पेक्ट्स हैं हम कहते हैं। पहला तो वो हम पेशेंट्स देख रहे थे जिस वजह हम लोग पीक ऑफ सीजन ऑफ डायबिटीज कोविड में थे तब, कि पेशेंट बहुत लोग को तो पता ही नहीं था कि वो लोग डायबिटिक हैं, क्योंकि ये जो ट्रेंड और कल्चर होता है कि हमको शुगर टेस्ट करानी है, हमको अपने आप को डायबिटीज के लिए स्क्रीन करना है, ये अभी तक इंडिया में बहुत ही न्यू है। बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहाँ पर पेशेंट बिल्कुल हाई रिस्क में होते हैं पर वो लोग अपने डायबिटीज को टेस्ट नहीं कराते हैं। कोविड ने हमको ये तो सिखा दिया है कि इंडिया में जितना हम समझते थे, जितना हम प्रेडिक्ट करते थे कि डायबिटीज का जो प्रॉब्लम है उससे कहीं ज़्यादा है और कहीं यंग एज में है और बहुत बुरे तरीके से है डायबिटीज हमारे अंदर। इसका बेसिक रीजन है कि इंडियंस को हम थिन फैट इंडियंस कहते हैं, मतलब कि हमारा जो बीएमआई होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं होकर भी हमारे अंदर का जो फैट कंटेंट है या कहें इंसुलिन रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा रहता है, इसीलिए इंडियंस पर से बहुत जल्दी ही डायबिटीज होने के लिए जेनेटिकली डिजाइंड है। अब प्रॉब्लम कहाँ आई थी कि डायबिटीज को हम जो जिस तरीके से इंडिया में ट्रीट भी करते हैं उसकी गाइडलाइंस को हम लोग स्ट्रिक्टली फॉलो भी नहीं करते हैं, तो डायबिटीज के टाइम पे अगर कोविड आ रहा हो तो ये बहुत ही बुरी बात थी इंडिया के लिए, और वो आया भी, और हम लोग HbA1c को हमने अपना फिफ्थ वाइटल साइन मान लिया था, जैसे टेम्परेचर, पल्स, BP या SpO2 रिकॉर्ड करते थे हम पेशेंट आने के पहले टाइम पे ही HbA1c भी देख लिया करते थे, क्योंकि एक डायबिटिक ऑलरेडी प्रो इन्फ्लेमेटरी स्टेज में रहता है जिसमें इन्फ्लेमेटरी मार्कर जैसे IL-6 हो या उसके बाकी जो ऑर्गेन्स है उसमें ऑलरेडी थोड़ा सा डिसफंक्शन पहले से ही चालू हुआ होता है, और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो प्रो कोआगुलेंट स्टेट में रहता है, मतलब कि उसकी जो टेंडेंसी होती है ब्लड के क्लॉटिंग की वो पहले से ही ज़्यादा होती है, तो ऐसे व्यक्ति में अगर कोविड आ जाए तो उसकी फैटलिटी बहुत ज्यादा होगी। We now enter into the session, third session, which is a very interesting session. This is on diabetes, mainly 11 common FAQs answered by India's
टॉप डायबिटोलॉजिस्ट एंड न्यूट्रिशनिस्ट। डॉक्टर मनोज, ये कोविड डायबिटीज में ये देखा गया है कि कोविड डायबिटीज और बुढ़ापा, ये तीनों अगर मिल जाए तो मामला बहुत घातक हो जाता है। कोई स्टडी हुई है इसके बारे में, और अगर हुई है तो डूज एंड डोंट्स क्या है? सर, एज फार एज कोविड और डायबिटीज का रिलेशन है, एज अर्ली एज जैसे ही हमारा ये कोविड आया था वुहान में, बहुत अर्ली ऑन वी हैड स्टडीज से वेरी अर्ली ऑन इन द लेट से 19 और अर्ली 2020। सो इट वॉज एस्टेब्लिश्ड कि जिन लोगों को डायबिटीज है और साथ में कोविड हुआ है, उनमें मॉर्बिडिटी और मोर्टेलिटी, उसका मतलब है एक तो बीमारी की जो सीवियरिटी है वो ज्यादा रही और मृत्यु दर भी ज्यादा रही। ये बहुत जल्दी करीब करीब फरवरी या मार्च 2020 में ही वुहान की स्टडी से पता लग गया था। और ऐसा ही जो भी विश्व में बाकी जगह जहां भी जो डेटा है उसमें यही देखने में आया है कि कोविड और डायबिटीज दोनों एक दूसरे से इन टर्म्स ऑफ सीवियरिटी एंड मॉर्टेलिटी काफी रिलेटेड है। डायबिटिक पेशेंट आईसीयू में जाने की संभावना नॉर्मल पेशेंट की तुलना में ज्यादा है और मृत्यु दर भी ज्यादा है। हमारा सवाल आपसे ये है कि एक तो ये कि क्या इंसुलिन दवा से ज्यादा सेफ है? देखिए, ऐसा है, डायबिटीज एक प्रोग्रेसिव डिजीज है। शुरू में जब डायबिटीज होती है तो जहां से हमारी इंसुलिन बनती है वो 50% बनना बंद हो जाती है। जिस समय हमें डायबिटीज का पता लगता है कि आज हमें डायबिटीज हुई है, तो उसका मतलब है कि 10 साल ऑलरेडी निकल चुके हैं। तो जो इंसुलिन बनती है वो 50% बनना बंद हो जाती है। धीरे धीरे ये और बनना कम होती जाती है। एक स्टेज के बाद में आप डाइट कंट्रोल करके, एक्सरसाइज से भी और दवाइयों से भी, अगर शुगर कंट्रोल नहीं हो रही, आपकी 3 महीने की जो शुगर HbA1c वो भी अगर ज्यादा है, तो ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें डॉक्टर आपको कहेगा कि आप इंसुलिन लगाएं। इंसुलिन से आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी होती है, आपकी जो है सारे शरीर के अंदर फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म ठीक हो जाता है, आपकी लॉन्गविटी हो जाती है, आपको जटिलताएं होने की जो समस्या है वो कम हो जाती है। और इसलिए इंसुलिन लगाने में मरीज को हिचकिचाना नहीं चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरी बीमारी आखिरी स्टेज पे पहुंच गई या मेरे को अब कोई विकल्प नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। हो सकता है थोड़े समय के बाद दोबारा आपको जो है टेबलेट पे भी आ सकते हैं, तो ये नहीं मानना चाहिए कि डायबिटीज होने पे अगर इंसुलिन बढ़ाया जा रहा है तो इंसुलिन का इंजेक्शन लगाना हमेशा फायदेमंद रहता है। One of the questions that I would be asking Dr. Ritika is, can you throw light on borderline cases of diabetes? Do they need diet and lifestyle modifications or drugs? And how long do these borderline cases, how long they should be monitored for their sugar levels? So when I talk about the pre-diabetics or recently diagnosed diabetics, and they come with us with very, very high, probably high levels of HbA1c and all, of course, the first line of treatment should be modifications in the three things. One is their lifestyle, the second is the diet, and third is, of course, the exercise. Now, initially, of course, they really don't need to start with the drugs, or even if they've started with the drugs, probably the modifications in terms of the diet and exercise is very, very crucial. And that is something which has to be lifelong. But yes, depending upon how well the sugars are controlled with the diet, modifications in the lifestyle, the need of drugs might or might not be there and therefore can be continued or discontinued. But what is very, very important, irrespective of the person is on insulin or on drugs, the two important core things in the diabetes management is one, the awareness, which is very, very important, and that's why the theme today, that the person has to be educated, counseled about the importance of a lifestyle modifications, both in terms of the diet and exercise. And of course, very important, which of course most of us usually forget to discuss, is the lifestyle modification. And when I talk about lifestyle, it is not just restricted to your diet and exercise, but of course the whole, living a healthy lifestyle, that is of course reducing your stress level, having adequate sleeps, having a routine lifestyle, the disciplined lifestyle is very, very important when we talk about certain non-communicable lifestyle diseases like diabetes, for sure.